सो गाइस फाइनली अपना याग्राबोविक का एग्जॉस्ट लग चुका है भाई। देख सकते हो कितना औसम लुक आ रहा है भाई। चेक करो, ये चेक करो गाइस भाई। एक तो भाई 200 सीसी को बनाया 400 सीसी और अभी भाई एग्जॉस्ट याग्राबोविक का भाई अभी। सो हेलो एंड वेलकम बैक गाइस टू अनदर व्लॉग। तो कैसे हैं आप सब? तो अभी बज रहा है भाई शाम के 4 और अभी जा रहे हैं हम एग्जॉस्ट लगाने। तो एसी लगा हुआ है याग्राबोविक लगा हुआ भाई, कमेंट करके ज़रूर बताना। तो पिछले दिन भी मैंने साइलेंसर के ऊपर एक वीडियो बनाई थी, तो उसमें तो याग्राबोविक का 2-3 कमेंट आया है। तो भाई लेकिन मैं एक बंदे के साथ जा रहा हूँ अभी, तो वो बोल रहा है एसी लगाने को। तो देखते हैं, चलते हैं पहले, उसके बाद साउंड चेक करेंगे भाई। तो देखेंगे कौन सा वाला लगवाने से अच्छा होगा। तो एसी का साउंड भी बहुत ही बढ़िया आता है, याग्राबोविक का थोड़ा कम आता है, एसी का ज़्यादा आता है। तो देखते हैं, एसी भी लगा सकते हैं। तो चलते हैं पहले। और बाकी आज है भाई संडे, और भाई जो दुकानदार है वो सुबह तो था नहीं। तो अगर आपने पिछली वाली व्लॉग देखी होगी तो आपको पता होगा, ठीक है ना। तो भाई तो अभी चलता है भाई, चलो। और भाई अगर साइलेंसर जो है एग्जॉस्ट जो है आज लग गया, कौन गया जरा, ठीक है ना। तो आज लग गया तो भाई होगी फुल तबाही, राइट। तो देखते हैं। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ भाई आज लग गया तो भाई तबाही होगी, क्योंकि भाई आज है संडे और भाई बज रहे हैं शाम के 4। तो लगभग ज़्यादातर दुकानें जो है बंद हो चुकी होगी, जो गैरेज वगैरह होती है। अगर खुला मिला कोई गैरेज तो ही भाई एग्जॉस्ट सेट करा पाएंगे आज, नहीं तो भाई कल करवाना पड़ेगा। तो चलते हैं पहले, उसके बाद देखते हैं सीन क्या रहता है। एग्जॉस्ट को ले लेते हैं पहले, चलो। भाई साहब व्यू देखो व्यू देख सकते हो भाई, यार ब्रिज का व्यू भाई बहुत ही बढ़िया आता है भाई, हर वक्त भी जब भी आता हो भाई। ओ भाई साहब, भाई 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 क्या कर रहा है बंदा। शुक्र है मैं ब्रेक मार के भाई बाइक चलाता हूँ, ब्रेक मारता हूँ तो तो भी ब्रेक मार रहा हूँ भाई, नहीं तो भाई मुश्किल हो जाएगी भाई इन सब रोडों में। थोड़ा मैं 5 सेकंड टोटल देता हूँ और 5 सेकंड ब्रेक मारता हूँ भाई, ऐसे भाई चलाता हूँ मैं। तो टोटल देता हूँ तो वीडियो भी अच्छी आती है और ब्रेक लगाने से मेरा भी अच्छा हो जाता है भाई, ठीक है ना। ये देखो भाई साहब कैसे कैसे बंदे हैं भाई तीन चेक कर रहा है। तो फाइनली भाई पहुंच चुके हैं हम। तो भाई दुकान कहाँ गया भाई? भाई गैरेज खुला है, गैरेज खुला है तो भाई यहीं पे हो जाएगा अपना सेटअप वगैरह। तो ये रहा भाई दुकान। तो फाइनली गाइस अपना एग्जॉस्ट जो है आ चुका है, ये देख सकते हो भाई। तो ये जाएगा भाई अपनी आरएस पे, यहाँ पे भाई। तो यहाँ पे लगेगा भाई, तो देख सकते हो कितना औसम लगेगा। तो अभी लगवाते हैं इसे, उसके बाद देखते हैं कि इसका साउंड कैसा आता है ना भाई। तो सामने दुकान है भाई, दुकान पे चलते हैं पहले, तो देखते हैं कितना टाइम लगेगा। तो भैया बोल रहे हैं 15 मिनट लगेगा। तो कोथा है दुकान? दुकान था
डाला वास्ते थी धर। तो गाइस यहाँ पे अपना एग्जॉस्ट जो है खुल चुका है लगभग। जल्दी से हो जा भाई। गाइस ये देखो भाई साहब क्या साउंड है भाई। अभी तो एग्जॉस्ट साउंड देख सकते हो भाई। भाग भाग भाई खाने बहुत देख लो भाई। सो गाइस फाइनली अपना याग्राबोविक का एग्जॉस्ट लग चुका है भाई। देख सकते हो कितना औसम लुक आ रहा है भाई। चेक करो, ये चेक करो गाइस भाई साहब। और अभी हम जाएंगे थोड़ा सामने, थोड़ा आपको आवाज़ सुनाते हैं कि कैसा लगता है। तो भाई बहुत ही एक्साइटेड हूँ और बहुत ही बढ़िया साउंड आ रहा है। तो आपको सुनाते हैं कि कैसा साउंड आ रहा है। तो चलो चलता है गाइस। और बाकी आपको अगर रॉ साउंड, एक रॉ वीडियो चाहिए इसके ऊपर, ठीक है, तो भाई कमेंट करके ज़रूर बताना। एक रॉ राइड मारेंगे एकदम फुल थ्रॉटल से, ठीक है ना। तो आप अभी आप जरा साउंड चेक कर लो गाइस। ये चेक करो गाइस, से देखो भाई साहब क्या लग रही है। तो चलो भाई अभी निकलते हैं भाई राइड पे। এই তো চলছে কোনো রকম। হ্যাঁ ও আচ্ছা আচ্ছা ঠিক আছে। ओ भाई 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 चेक करो गाइस क्या साउंड भाई साहब। तो अभी भाई ओ भाई साहब क्या साउंड आ रहा है भाई। ओ भाई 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 क्या लग रहा है भाई। एक तो भाई 200 सीसी को बनाया 400 सीसी और अभी भाई 100 देख रहे हो इनका भाई। अभी भाई एक लिखा देंगे बॉम्ब राइड भाई। चलो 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 भाई रिएक्शन देख रहे हो भाई साहब। क्या बोलूं मैं भाई, क्या ही साउंड भाई, जबरदस्त खतरनाक साउंड भाई। विदाउट डीबी किलर है भाई, डीबी किलर नहीं लगवा है इसमें, ठीक है ना। चलो आवाज है भाई। अभी भी 5वें गियर पे भाई 140 भाई 5वें गियर पे। लग रहा है भाई सुपर बाइक चला रहा हूँ भाई। क्या बोलूँ मैं, बोलने को कुछ बाकी नहीं है भाई।
भाई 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 सुपर बाइक भाई साहब, मज़ा आ गया भाई आज तो, क्या ही बोलूं। ओ भाई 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 भाई, तो साउंड चेक करो भाई, क्या बोलो भाई, क्या साउंड आ रहा है भाई साहब, बहुत ही बढ़िया साउंड आ रहा है भाई। एग्जॉस्ट तो भाई बहुत ही बढ़िया है। तो डीवी किलर जो है भाई इसमें लगवा नहीं है, नहीं लगा हुआ है। तो भाई ने मुझे पहले ही बोला है कि डीवी किलर इसमें नहीं है, तो मैंने बोला भाई डीवी किलर के बिना ही लगवा दो भाई। तो अभी भाई साउंड जो आ रहा है ना भाई, क्या बोलो भाई, और बहुत ही बढ़िया। और भाई जहाँ पे हम आए हुए है भाई, यहाँ पे क्राउड देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा क्राउड है। तो रुकते हैं यहाँ पे और फिर निकलेंगे भाई यहाँ से। बाकी बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट हो रहा है भाई, मैं क्या ही बोलूँ भाई, साउंड लग रहा है भाई मैं सुपर बाइक चला रहा हूँ भाई, क्या ही बोलूँ भाई। तो ये अपना भाई आ गया NS कौशिक। तो भाई अभी निकल रहे हैं घर के लिए, बाकी शाम होने को है। रात को तो व्यू जो प्रॉपर तरीके से नहीं दिखेगा आपको, तो अभी चलता है भाई, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा। चलो चेक करो भाई, ये चेक करो, भाई साहब मज़ा आ गया आज तो। ये चेक करो ये तो भाई अंधेरा जो है भाई धीरे धीरे हो रहा है, और भाई थोड़ी देर बाद भाई कैमरा में सिर्फ यही दिखेगा और कुछ दिखेगा नहीं। तो आज के ब्लॉग को करते हैं भाई यहीं पे ख़त्म। और भाई दिन में अगर इसका भाई रॉ राइड देखनी हो ना भाई, तो कमेंट सेक्शन में जम के कमेंट करो भाई, रॉ राइड भाई एक्रापोविक, ठीक है ना भाई। तो नेक्स्ट दिन भाई आपके लिए भाई रॉ राइड देके आएंगे इसी एक्रापोविक में, ठीक है ना भाई। और साउंड कैसा लग रहा है भाई कमेंट करके ज़रूर बताना, बहुत ही बढ़िया साउंड है विदाउट डीवी किलर, ठीक है ना। मुझे तो बहुत ही बढ़िया लग रही है भाई, दिल छू गई भाई आवाज़ एकदम। तो भाई आज के ब्लॉग को करते हैं यहीं पे ख़त्म, बाकी नेक्स्ट ब्लॉग में फिर से आपसे मिलता है, ठीक है ना। चलो चलते गाइस, अभी चला रहे हैं हम NS, और बाकी NS से साउंड रिकॉर्ड करेंगे अपनी बाइक का। ओ भाई साहब ये लुक चेक करो अपने RS का भाई, भाई साहब क्या लग रही है भाई अपने RS भाई अभी लग रहा है भाई शेर खान भाई, शेर खान। चेक करो गाइस, क्या करते हो तुम सब, खर्चा करो भाई इन सब में, मशीनों पे खर्चा करो, लड़कियों पे नहीं भाई, इस समय मिलता है असली मजा।